हम आपको इसका सेल्फ सुनाने वाले हैं। ऐसी आवाज इसकी आइडलिंग में आती है, मोटी मोटी बात। अब आपको इसका हम रैप सुनाने वाले हैं। ये हल्के रैप है, इसमें भी बेसी साउंड आता है काफी, और मजा आएगा। वाह, धरती लाजी भाई, और क्या चाहिए, क्या चाहिए भाई तुम्हारे को। और रिव्यू वीडियो देखते रहते हो रमलर रेस के बारे में, तगड़ा एग्जॉस्ट है भाई, ले लो, क्या सोच रहे थे। देखो धमाके भाई। नॉट स्पॉन्सर्ड बाय लेस। मैं एक चीज़ बताना भूल गया, ये जो हमारा रमलर रेस एग्जॉस्ट है, इसमें कैटलिटिक कन्वर्टर है, इसको डीकैट नहीं किया हुआ है। और क्या है इसमें, और कैमरामैन जी बताए थोड़ा। बस कुछ नहीं है, स्लिप ऑन लगा हुआ है बस, बिल्कुल, बस इसका डीबी किलर हटाया हुआ है, बाकी कुछ नहीं है। बाकी बिल्कुल स्टॉक बाइक है।